आप भी देख सकते हैं कि CRTT पर कौन सा फॉल्ट है, जो कि हमारा पिक्चर का क्वालिटी एकदम ओके, पिक्चर एकदम ओके। इसमें फॉल्ट क्या है तो साउंड का प्रॉब्लम है। कभी ये हमारा क्या हो रहा है तो कभी साउंड कम हो रहा है या कभी ज़्यादा हो रहा है या कभी क्या हो रहा है तो साउंड आ ही नहीं रहा है, या कभी क्या होता है कि साउंड पर घरघराहट की आवाज़ आता है, जो कि आप भी सुन सकते हैं। थोड़ी देर पर आपको भी मालूम चल जाएगा। पीएम मोदी ने कहा कि प्रतिवर्ष हर किसान तक सरकार औसतन 50,000 रुपये किसी रूप में। तो ऐसे कर कर इस टीवी पर फॉल्ट है, जो कि हमारा इसमें साउंड का फॉल्ट है, यानी कि ऑडियो सेक्शन का फॉल्ट है। तो क्या करेंगे कि चलते हैं और इसको ओपन कर कर देखते हैं कि कहाँ पर हमारा प्रॉब्लम है। तो टीवी के कैबिनेट को ओपन कर लिए और ये हो गया ना बोर्ड, जो कि इसमें हमारा अल्ट्रा स्लिम का बोर्ड है, जो कि अल्ट्रा स्लिम का टीवी है ये। तो इसमें हम क्या देखेंगे, जो कि हमारा ऑडियो का प्रॉब्लम है, जो कि हमारा यहाँ पर ऑडियो आईसी लगा हुआ है, जो कि डबल आईसी लगा हुआ है। ये दोनों आईसी हमारा ऑडियो का आईसी हो गया, जो कि एक के लिए यहाँ पर हमारा स्पीकर का वायर बना हुआ है और एक ऑडियो आईसी के लिए यहाँ पर एक, यानी कि एक स्पीकर के लिए हमारा यहाँ पर स्पीकर का जो कि वायर है यहाँ पर सॉकेट बना हुआ है। तो क्या करेंगे कि इसको ऐसे कनेक्टेड रहने देते हैं और आपको क्या करते कि फिर से इसको लाइन पर लगा कर देखते हैं कि हमारा अभी प्रॉब्लम सेम ही है कि नहीं है। तो पोर्ट को इस पर पलटा दिए और क्या करते कि इसको लाइन पर लगाते हैं। लाइन पर लगा दिए और आप भी सुन सकते हैं कि हमारा ये ऑडियो जो कि आ रहा है वो भी आप सुन लिए और सुनते हैं, जो कि अभी हमारा साउंड थोड़ा थोड़ा एकदम ओके है, लेकिन साउंड कम है, जो कि 100% साउंड किए हुए है, फिर भी हमारा साउंड कम है। और थोड़ी देर पर क्या होगा कि ये साउंड भी कट जाता है, जो कि आप भी सुन सकते हैं। फिर से हमारा वो आवाज़ आ गया है, अभी कट गया। तो क्या करेंगे कि ऐसी सिचुएशन पे तो हमारा ऑडियो का जो कि प्रॉब्लम है, तो ऑडियो का प्रॉब्लम को हम ऑडियो सेक्शन को चेक करेंगे। तो ऑडियो सेक्शन को चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अच्छी तरह से दिखाते हैं। मिशन उन्मूलन मिशन जिसकी घोषणा बजट में की गई थी, उसके शुभारंभ का कार्यक्रम है, जो कि 17 राज्यों में हो रहा है। अगर मैं मध्य प्रदेश विशेष की बात, तो ये हो गया हमारा ऑडियो सेक्शन, जो कि ऑडियो सेक्शन पर हमारा डबल आईसी लगा हुआ है। और ये हो गया हमारा मल्टीमीटर, इसको यहाँ पर रखते हैं और आपको क्या करेंगे कि एक एक कुछ चेक कर कर दिखाएंगे। जो कि हमारा सबसे पहले इनपुट होता है, उस वोल्टेज को चेक करेंगे, जो कि हमारा एक ये हो गया। और यहाँ पर चेक करते हैं तो सबसे पहले मल्टीमीटर को हम DC रेंज पर रखें और वोल्टेज को चेक करेंगे सबसे पहले, जो कि हमारा ये ग्राउंड हो गया ऑडियो सेक्शन के लिए और ये VCC हो गया, जो कि 22 वोल्टेज आउट कर रहा है, 21 वोल्टेज आउट कर रहा है। थोड़ा कम कर कर आपको दिखाते हैं, इसमें रखे। और ये हो गया ग्राउंड और ये हो गया VCC, जो कि 19 वोल्टेज आउट कर रहा है। और ये ग्राउंड चलाता है हमारा यहाँ पर, जो कि ग्राउंड का जो कि सप्लाई एकदम ओके है। और VCC को चेक करते हैं, जो कि पिन नंबर 1 पर इनपुट होता है, जो कि हमारा VCC एकदम लो है, जो कि 2.2 वोल्टेज आउट कर रहा है। ये VCC जो कि ये ऑडियो आईसी है, ऑडियो आईसी के पिन पर हमारा 2.2 वोल्टेज इनपुट हो रहा है। और यही वोल्टेज हमारा इस आईसी पर भी चला जाता है, सेम वोल्टेज, वही वोल्टेज, जो कि इस पर भी हमारा वही वोल्टेज है। तो हमारा जो कि ऑडियो आईसी है, तो ये कितना वोल्टेज से ऑपरेट होता है तो 12 वोल्टेज या 13 वोल्टेज के करीब से ऑपरेट होता है, यानी कि 12 वोल्टेज से ऑपरेट होता है। तो इसमें हमारा हमको 12 वोल्टेज मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पर 12 वोल्टेज नहीं मिल रहा है। और यहाँ पर हमारा क्या है तो 19 वोल्टेज आउट कर रहा है, लेकिन यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज नहीं मिल रहा है। तो क्या होता है कि ये ट्रैक चलाता है यहाँ पर, और यहाँ से यहाँ पर हमारा फ्यूजेबल रेजिस्टेंस लगा हुआ रहता है, जो कि फ्यूजेबल रेजिस्टेंस की इनपुट पिन पर हमारा वोल्टेज एकदम ओके है। और फ्यूजेबल रेजिस्टेंस के आउटपुट पिन पर हमारा वोल्टेज जो कि 2.2 वोल्टेज आउट कर रहा है, यानी कि हमारा ये सेक्शन ड्रॉप होगा या हमारा ये रेजिस्टेंस खराब होगा। तो क्या करेंगे कि सबसे पहले लाइन से इसको आउट करते हैं और एक बार क्या करेंगे कि हम शॉर्टिंग को चेक कर लेते हैं कि हमारा ये ऑडियो आईसी शॉर्ट तो नहीं है। तो मल्टीमीटर को बजर रेंज पर रखें और जो कि यहाँ पर हमारा VCC इनपुट होता है इस पिन पर, इस पर चेक करते हैं तो हमारा वैल्यू आ रहा है। इस पर भी चेक करेंगे तो हमारा वैल्यू आ रहा है, यानी कि हमारा लगता है कि ऑडियो का जो कि आईसी है वो एकदम ओके होगा। जो कि हमारा यहाँ से यहाँ पर फ्यूजेबल रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसको भी चेक कर लेते हैं। जो कि आप भी सुन सकते हैं कि हमारा फ्यूजेबल रेजिस्टेंस भी बीप शो कर रहा है, फिर भी हमारा ये आउटपुट पिन पर हमारा वोल्टेज आउट नहीं कर रहा है। लेकिन ये ऐसे चेक करने पर एकदम ओके है, लेकिन क्या होता है कि कभी कभी लोड देने पर ये हमारा जो कि फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है अपना मान क्या हो जाता है कि चेंज कर लेता है, यानी कि बदल लेता है। उस टाइम पर क्या होगा कि हमको ऐसे फॉल्ट देखने को मिलता है। तो क्या करेंगे कि सबसे पहले हम ये फ्यूजेबल रेजिस्टेंस को क्या करते हैं कि हम ओपन कर कर और दूसरा चेंज कर कर देखते हैं। तो क्या करते हैं कि इसको ओपन कर लेते हैं सबसे पहले, जो कि ये वाला हो गया ये फ्यूजेबल रेजिस्टेंस। तो इसको ओपन कर लेते हैं एक तरफ से
एक बार ने ये फ्यूजेबल रेजिस्टेंस को ओपन ही कर दिए, जो कि ये हो गया। ये हमको क्या है तो ऐसे चेक करने पर बीप शो कर रहा है, जो कि एक बार और भी चेक कर आपको दिखाते हैं। ये बीप शो कर रहा है, लेकिन क्या है तो ये जला जैसा लग रहा है अंदर से, जो कि इसका कलर है डिसकलर हो गया है, यानी कि ये हमारा जो कि जितना वोल्टेज आउट करना चाहिए वो नहीं कर रहा है। तो क्या करेंगे कि इसकी जगह पर दूसरा हम रेजिस्टेंस को लगा कर देखते हैं, जो कि ये दूसरा रेजिस्टेंस हो गया। ये फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है, 2.2 ओम्स का रेजिस्टेंस है। तो इसको चेक करते हैं, तो ये भी बीप शो कर रहा है। तो क्या करते कि इसको हम इसी पार्ट से आपको लगा कर दिखाते हैं कि हमारा ये सेट ओके हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो कहाँ पर है, जो कि ट्रैक है यहाँ पर है। तो रेजिस्टेंस को क्या किया कि हम कनेक्ट कर लिए, और क्या करेंगे कि फिर से हम इसको लाइन पर लगा कर देखते हैं और वोल्टेज को चेक करेंगे। तो लाइन पे लगा दिए और मल्टीमीटर को डीसी रेंज पर रखते हैं और चेक करेंगे। बुल्ढाना में हुई विनाशकारी बस जो कि ये हो जाता है हमारा ग्राउंड, और यहाँ पर हमारा VCC हो गया, जो कि अभी आप देख सकते हैं जो कि 13.3 वोल्टेज यहाँ पर इनपुट हो रहा है, जो कि IC के पिन पर भी हमारा चला गया होगा। इस IC पर चेक करते हैं, दोनों IC पर हमारा 13.6 वोल्टेज इनपुट हो गया है, और हमारा साउंड भी एकदम क्लियर हो गया है। जो कि इससे पहले जो कि साउंड आ रहा था तो कट के आ रहा था। तो ऐसे कर क्या करेंगे कि हम ऐसे फॉल्ट को ऐसे रिपेयर करेंगे। तो क्या करेंगे कि ये रेजिस्टेंस को अच्छी तरह से उस पार्ट से लगाकर कस्टमर को दे देंगे। इसको सबसे पहले ऑफ कर लेते हैं, टीवी को ऑफ कर लिए, और क्या करेंगे कि जो कि ये रेजिस्टेंस हो गया है तो इस रेजिस्टेंस को क्या करेंगे कि उस पार्ट से हम लगाकर कस्टमर को अच्छी तरह से पैक कर दे देंगे। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे कि और भी कुछ हम नया सीखेंगे। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और पूरी वीडियो देखने के लिए आपको थैंक्स, धन्यवाद। हमारी नजर हर गेम और हर प्लेयर पे है। एमपीएल रमी ने ऐसे 10 लाख लीडर्स को ब्लॉक किया है परमानेंटली। अब आपका दिल और पैसा दोनों सेफ है। एमपीएल रमी, डर को हटाओ, बड़ा खेल जाओ। इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है।